देखिए परिंदों को आप किस तरह कतार में ये आया है आसमान की सैर करते हुए। डिसिप्लिन, दीज बर्ड्स हैव डिसिप्लिन्स। ये इसका पना आप देख सकते हैं, ये खेत, मकई की खेत, चारों तरफ दरख्त, इस तरफ भी आप देख सकते हैं मकई। देखिए परिंदे वहाँ से उड़ गए सब, एक दरख्त पर 3 4 5 6 दरख्तों पर बैठे हुए थे। Follow our page and subscribe YouTube channel. Thank you very much.